हेलो दोस्तों, ये हमारी गाड़ी स्प्लेंडर BS6 और इसमें दिक्कत ये आ रही है कि इसका इंजन जो है बहुत किट की आवाज़ निकाल रहा है। तो जो किट की आवाज़ होती है बारीक बारीक साउंड से होती है, ये टाइमिंग चेन की आवाज़ होती है। अब देखो हम इसकी टाइमिंग चेन खोलते हैं, दिखाते हैं तुम्हें कि कैसे ख़राब हो जाती है और क्या खोलना पड़ता है। इसका मैग्नेट बाहर निकाल लिया हमने और ये हमारी सेल्फ़ की चेन होती है, सेल्फ़ को इंजन से जोड़ती है बनवे को। और ये पीछे इसके बिल्कुल बैक साइड में टाइमिंग चेन है। देखो ये रही, खुल गया। ये देखो कितनी लूज हो रही है टाइमिंग चेन। देखो ये बिल्कुल टाइट होनी चाहिए, लूज नहीं होनी चाहिए, इसलिए आवाज़ करती है। ये पुश रोड है इसकी, जो टाइट करने का काम करती है टाइमिंग चेन को। ये पूरी ऊपर तक टाइट हो चुकी है। ये देखो टाइमिंग चेन बाहर निकाल ली है। ये टाइमिंग चेन जो होती है ये अंदर की साइड से कट जाती है। बाहर से तो देखने में ठीक लगती है, लेकिन अंदर की साइड से जहाँ से गरारी पे बैठ के चलती है वहाँ से अंदर से रोलर कट जाते हैं इसके। और ऐसे ही हमारा ये रोलर होता है, टाइमिंग चेन रोलर, ये भी कट जाता है रबड़ का। ये देखो पूरी इसकी क्लीनिंग वगैरह करते हैं, फिर पैक करते हैं। देखो हमने पैक कर दी और ये साउंड इसका एकदम लाजवाब हो गया गाड़ी का साउंड। अच्छी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें दोस्तों।